قمر شیما اور امید ہے آپ ٹھیک ہوں گے. ایک بڑا افسوسناک واقعہ ہوا جو کہ جاپان کے فارمر جو پرائم منسٹر ہیں شنزو ایب ان کو آج گولی مار دی گئی. اور اٹ از ویری اسٹرینج, جاپان کے کلچر میں یہ بڑا اسٹرینج ہے کہ اس طرح کی چیز کیسے ممکن ہو سکتی ہے. اور جو فارمر پرائم منسٹر تھے شنزو صاحب, یہ انہوں نے جاپان کا ایک انٹرنیشنل اسٹیٹس اور انٹرنیشنل ریکگنیشن اور پیسیفک پار جاپان کو بنانے میں اور یہ جو انڈو پیسیفک کے جو کانسیپٹس ہیں اس کو بنانے میں بڑا کردار ادا کیا. آئی تھنک اف آئی ایم ناٹ رانگ 2007 میں انہوں نے انڈیا کی پارلیمنٹ میں پہلی دفعہ کھڑے ہو کے یہ پورا فریم ورک دیا, جس کو پھر انڈیا امیرکا سب اس کو لے کے چلے. تھوڑا سا میں ان کے بارے میں اسٹڈی کر رہا تھا, سوچا آپ لوگوں سے بھی شیئر کروں. اور ایک کمپین میں تھے جہاں پہ ان کو ہوا, اور آئی تھنک جس بندے نے ان کو قتل کیا ہے وہ نیوی کا ہی بندہ تھا. اور ساری بات ہے ایک واز جاپنیز ورک ود دی جاپنیز نیوی جو میں نے ابھی تک دیکھا ہے. اور شنزو ایب صاحب جو ہیں ان کو بیسیکلی یہ کہا جاتا ہے کہ یہ بڑے اسٹرانگ قسم کے نیشنلسٹ تھے اور نیشنلسٹ ریٹرک لے کے آتے تھے. ساؤتھ کوریا اور جسے کہتے ہیں نا اور چائنا کو بڑا انہوں نے ناراض کیا, لیکن انٹرنیشنلی پروفائل بڑی انڈیا کے بڑے قریب آئے, جو کہ ان کی ان کے لیے بڑا امپورٹنٹ. اور اگر آپ انڈین میڈیا اور انڈیا دیکھیں تو پتہ چلتا ہے کہ کس طرح انڈیا جو ہے وہ سمجھ رہا ہے یا محسوس کر رہا ہے کہ ہمارا ایک دوست کھو گیا. پاکستان کیونکہ لارجلی ڈسکنیکٹڈ ہے جاپان سے, تو ہمارے میڈیا میں ایسی کوئی بات اس کے بارے میں نہیں ہو رہی, لیکن یہ بڑا امپورٹنٹ ہے ان کے بارے میں جاننا اور یہ کیا لیگیسی چھوڑ کے جا رہے ہیں. میں وہ ڈسکس کرنا چاہ رہا ہوں آپ کے ساتھ. بیک ان 1944 جب یہ پیدا ہوئے اور پھر انہوں نے ایک جاپنیز یونیورسٹی ہے سی کی, وہاں سے انہوں نے گریجویٹ کیا. پھر یہ یونیورسٹی آف سدرن کیلیفورنیا چلے گئے پبلک پالیسی پڑھنے کے لیے. اور اس کے ساتھ پھر یہ کمپنی بعد میں 1980s میں ایک کمپنی اسٹیل کمپنی کوپ اسٹیل تھی, اس کو انہوں نے آئی تھنک جوائن کیا. اور پھر اس طرح یہ 1982 میں جو منسٹری آف فارن افیئرس ہے, فارن منسٹری میں جو وہ انہوں نے جو نا اپنا کیریئر پرسو کیا, اور جو رولنگ پارٹی لبرل ڈیموکریٹک پارٹی ہے اس کا بھی حصہ بنے. اور آپ یہ امیجن کر سکتے ہیں کہ اس کا حصہ بننے کے بعد انہوں نے کس طرح پارٹی کو چلایا اور کام کیا, نیچے سے اوپر آئے, کافی دفعہ منسٹر بھی رہے. اور ان کو پھر 2006 میں یہ جو ہے وہ پرائم منسٹر بنے فار دا فرسٹ ٹائم. اور اکنامک ریفارمز دیکھیں انہوں نے, نارتھ کوریا پہ بڑی ہارڈ لائن لی. انیشلی ساؤتھ کوریا چائنا سے انگیج کیا, لیکن لیٹر آن دے بڑے انہوں نے ہارڈ لائن لی. اب اس کو اگر آپ دیکھیں کہ تو ان کی جو پارٹی تھی لبرل ڈیموکریٹک پارٹی, جس کے یہ کہا جاتا ہے کہ یہ جاپان کے سب سے لانگسٹ پرائم منسٹر تھے. اور اگر آپ ان کی ہسٹری دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ان کے نام سے ٹرمز آتی تھی. ایک ٹرم آئی تھی ایبنومکس, جس میں ایسی پالیسیز جو ہیں وہ جو لانچ کی گئی جو کہ لینڈنگ کے والے تھے, اسٹرکچر ریفارمس کے والے تھے, جو پالیسیز تھیں جس میں چائنا کے ساتھ کس طرح انگیج کرنا ہے یا انٹرنل ریفارمس کس طرح کرنی ہے. تو یہ انہوں نے بڑا لانگ کیریئر پلے کیا. 2020 میں انہوں نے ریٹائرمنٹ لی, کہا جی میری ہیلتھ جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. اس سے پہلے بھی ایک دفعہ انہوں نے پاور چھوڑی, لیکن 2012 میں پھر پرائم منسٹر بنے اور 2020 تک پرائم منسٹر رہے. اور دنیا کے جاپان کے سب سے لمبے ترین جو پرائم منسٹر ہیں وہ رہے. اور یہ بڑے اسٹرانگ سپورٹر تھے کہ جاپان کی جو ڈیفینس اسپینڈنگ ہے 2% آف دا جی ڈی پی ہونی چاہیے. اور کہتے تھے کہ جسے کہتے ہیں امریکہ کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات بنائے, جس طرح میں نے بتایا جاپان انڈیا کے ساتھ بہت اچھے تعلقات انہوں نے بنائے. اور یہ جو نئی لیگیسی ہے, جو نئی حکومت ہے, ان کے لیے ظاہری بات ہے بڑا ایک چیلنج ہے کہ ہمیں کس طرح اس سارے آپریٹرس کو آگے لے کے چلنا ہے. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ ان کی اگر آپ لیگیسی دیکھیں, جو ان کا ایک ٹرانسفارمیٹو ٹرانسفارمیشن ہے, جو خاص طور کے ان کا جو سیکنڈ ٹینیور تھا 2012 سے لے کے 2020 تک, تو بیسیکلی انہوں نے جو سب سے امپورٹنٹ کام کیا کہ انہوں نے جاپان کو اسٹریٹجیکلی الرٹ کر دیا. اور انسٹیٹیوشنل چینجز بہت زیادہ جو ہیں وہ کی سسٹم میں, پھر نیشنل سیکیورٹی میں کونسل کریٹ کی, جس سے بیسیکلی وہ سمجھتے تھے کہ جاپان کے اندر جو ڈیسیژن میکنگ ہے وہ امپروو ہوگی. پھر انہوں نے ایک جسے کہتے ہیں نا ریجنل بیلنس آف پاور کے حوالے سے کافی زیادہ ڈرامیٹک شفٹس کی. اور
मेजर सिक्योरिटी रिफॉर्म्स की, इन्होंने फर्स्ट नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी जो है वो 2013 से 2015 वो लेके आए। इवन के इनके दौर में ही जैसे जैसे मैंने कहा एक स्ट्रेटजिकली अलर्ट किया, इन्हीं के दौर में बेसिकली अपने स्ट्रेटजिकली जो मसल्स फ्लेक्स किए इन टर्म्स ऑफ जियो इकोनॉमिक पावर के तौर पे जो है वो आया। और 2016 में फ्री एंड ओपन इंडो पैसिफिक कॉन्सेप्ट जो दिया, इससे पहले ये इंडियन पार्लियामेंट में 2007 में ये बात कर गए हैं। मैंने एक रिसर्च पेपर लिखा था, इसी साल छपा था, दैट वॉज ऑन द फ्रांस की इंडो पैसिफिक स्ट्रैटेजी के ऊपर, लेकिन उसमें मैंने जिक्र किया हुआ उसका, इसमें मैंने जिक्र किया था कि इंडियन पार्लियामेंट में किस तरह इन्होंने बात की। अब जारी बात है ये एक, फिर इसी तरह जो अमेरिका के साथ भी इन्होंने काफ़ी ज़्यादा इंगेज किया, बल्कि मैं देख रहा था फॉर्मर अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप का भी एक मैसेज आया था कि मेरे पर्सनल दोस्त हैं और ये क्या हुआ, और वो हर बंदा जो है वो बड़ा परेशान है। और मज़े की बात है कि आप मीडिया पर चले जाएँ, हर बंदा समझ रहे हैं कि उसका ज़ाती नुकसान हुआ, बिकॉज जैपनीज जो हैं ये बड़े दे आर कॉन्सिडर्ड हेल्पिंग लोग हैं, बड़े और अमन पसंद हैं, दे हेल्प आउट, दे रीच आउट टू द पीपल मासेस, और एक प्रोडक्टिव इनका काम है। आज भी पाकिस्तान में जब व्हेन इट कम्स टू द वर्ड जापान, इट इज इसकी बात होती है जी, लॉन्ग टर्म की बात होती है जी, लंबा चलेगा। तो ये जो इम्प्रेशन है, इमेज है, ये बहुत ज़बरदस्त हैं। और यहाँ पे पाकिस्तान में जो जापानीज डिप्लोमेट्स हैं वो भी बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, मैं भी अक्सर उनसे मिलता रहता हूँ। बल्कि रिसेंटली पिछले साल जापान के जो डेप्टी एम्बेसडर थे वो मेरे घर गए, मेरे विलेज, मेरे गांव गए मेरे साथ, और बड़ा अच्छा एक जो है वो उनके बारे में पाकिस्तान में बड़ी अच्छी जो है वो रेपुटेशन है। खैर, जो मैं बात कर रहा था कि चाइना बेसिकली जापान को स्ट्रेटेजिकली अलर्ट किया उन्होंने, सो क्योंकि ये कितना अजीब किस्म का हादसा है कि हर बंदा फील कर रहा है कि जैसे मेरा अपना नुकसान हुआ है। आप मीडिया पे चले जाए, बल्कि मैं इंडिया का देख रहा था, इंडिया में तो हर बंदा जो है वो बड़ा इसको पर्सनली ले रहा है। जैसे इंडियन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जो थे वो कह रहे थे, मैं तो भी लास्ट टाइम उनको मिल के आया था कि जब वो जापान का दौरा करके आए हैं, आई थिंक मैं क्वाड की समिट हुई जब वहाँ पे वो गए तो उधर उन्होंने बात की। अच्छा, शिंजो एब जो थे ये इन्होंने जो चाइना की राइज है उसके ऊपर काफ़ी बात की। 2014 में इन्होंने एक जो शंग्रीला डायलॉग होता है सिंगापुर में, आई थिंक वहाँ पे इन्होंने कहा कि जी जो चाइना जो है वो खित्ते का स्टेटस को बदलना चाहता है और हम इसको ये स्टेटस को बदलने नहीं देंगे। यही वजह है कि अमेरिका और चीन जो है इन्होंने फिर खित्ते में आके काफ़ी काम किया, अमेरिका और जापान ने काफ़ी काम किया, और ये चीज़ें सारा उन्होंने एक ट्रांसफॉर्मेशन लेके आए, सारी इंटरनेशनल कम्युनिटी को कन्विंस करना कि आए इंडो पैसिफिक में और आके देखें। और साथ जापान ने फिर इंडिया को मिलाया, और किस तरह उन्होंने देखे वो चीन के इर्द गिर्द, वो जो चीन का जो बैकयार्ड है उसमें अमेरिकन इंटरेस्ट जो है वो रिकग्नाइज इन्वॉल्व कर लिए, क्योंकि अमेरिकन अपने इंटरेस्ट भी थे, लेकिन द चाइनीज वन दे बेसिकली स्ट्रेटेजिकली अलर्ट किया सबको। और इस जिस तरह जो चाइनीज जो जापानीज रिकग्निशन है उसको इंट्रोड्यूस कराया कि जापान की कितनी ज़रूरत है इंटरनेशनल कम्युनिटी को, और दुनिया जो है वो कितनी जापान के ऊपर डिपेंडेंट है। इस तरह ऑस्ट्रेलिया को इंगेज किया, फिर जो क्वाड का रीबर्थ हुआ, क्योंकि इससे पहले भी क्वाड की बात 2003-04 में हुई थी, और उस वक्त ये था कि शायद ये जब ये जितने भी हादसात होते हैं जो जिनको हम नॉन ट्रेडिशनल सिक्योरिटी में इन्वायरमेंट के हवाले से उनमें ज़्यादा बात हो गई, लेकिन दोबारा इन्होंने एक इसको वैल्यू दी क्वाड को। और ये कहा जाता है कि जो शिंजो एब है उनकी जो रशिया पॉलिसी थी फेल हो गई, और अभी जैसे रशिया जो है उसने इन्वेजन भी किया यूक्रेन के ऊपर, जैसे अब कह लें कि साउथ कोरिया के साथ इनकी जो एक जियो इकोनॉमिक स्टेलमेट रहा, इतना ज़्यादा चीज़ों को मेजर कम, क्योंकि इनकी आपस की कॉम्पिटिशन भी है, दोनों डेमोक्रेसीज भी हैं और दोनों अमेरिकन एलाइज भी हैं, तो एक दौड़ भी लगी रहती है कि कौन ज़्यादा अमेरिका के करीब होगा, किसका ज़्यादा खत्ते में इन्फ्लुएंस होगा। तो ये जो है वो चीज़ें तो हैं। जैसे मैंने पहले बताया कि जो एबनॉमिक्स है वो उनकी बेसिकली बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता था, और बेसिकली जैसे अनऑर्थोडॉक्स तरीके के साथ वो चीज़ें करने की कोशिश करते थे, स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स की, जेंडर इक्वालिटी की बड़ी बात की है, और बेसिकली उन्होंने जो वो रूल्स बेस्ड ऑर्डर है इंडो पैसिफिक में उसको उन्होंने बेसिकली कहा थी कि ये जापान के जो उन्होंने एक इंडिस्पेंसिबल पार के तौर पे लेके आए, और कहा कि आपको इसकी ज़रूरत ही ज़रूरत है हमारी। और फिर भले साउथ चाइना सी हो, ईस्ट चाइना सी हो, जहाँ भी टेंशन बढ़ी हैं, चाइना उन्होंने अपने आप को
जो है वो ज़रूर जापान ने अपनी अहमियत बताई। अभी जो चाइनीज जापानीज प्राइम मिनिस्टर हैं पीएम किशिदा जो हैं, उन्होंने अपना जो रिसेंटली जो शंग्रीला डायलॉग में एक अपना स्पीच दी थी, उसमें उन्होंने कहा कि जापान जो है वो रूल्स बेस्ड ऑर्डर को सपोर्ट करता है और जो रशिया की जो इन्वेजन है उसका एशियन सिक्योरिटी में बड़ा खतरा होगा और ये सारा। तो ये बेसिकली वो शिंजो एब की ही चीज़ें थी और ये शिंजो एब की ही जो बिल्डिंग थी और वो जो स्ट्रेटेजिक लेगेसी जिसे कहते हैं आप, ये वही थी बेसिकली जिसमें आज जो है वो जापान जो है वो इंटरनेशनल एनवायरनमेंट में बेसिकली जा रहा है। तो शिंजो एब बहुत बड़ा शख्स था इन टर्म्स ऑफ कि उन्होंने बड़ा रोल प्ले किया और कहा जा रहा था कि जापान जो है वो फिर इंडिस्पेंसिबल हो गया। और ये आप समझ लें कि एक एक बड़ी इम्पोर्टेंट एक बड़ा हादसा हुआ है क्योंकि जापान को एक दफ़ा दुनिया जो है वो समझ रही थी कि ये एक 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 ऐसा शख्स, एक ऐसा जो मुल्क है जिसके बगैर आप दुनिया सारा इसके इर्द गिर्द देख रही थी, इंडिया भी इसके करीब देख रहा था, ऑस्ट्रेलिया भी देख रहा था, अमेरिका भी देख रहा था। सो एक स्टेबल इकोनॉमिक पावर थी जिसका जारी बात है बड़ा इम्पोर्टेंट रोल है जो फॉर द स्टेबिलिटी इन द रीजन। और मजे की अच्छा एक और बात भी है कि जो शिंजो एब है आप अगर इनको देखें और कि ये इनकी जो पॉलिसी थी रिगार्डिंग चाइना और ताइवान और इस तरह, ये वॉज वेरी स्ट्रॉन्ग नेशनलिस्ट भी थे बहुत ज़्यादा। और इन्होंने जो है वो जो वो ये भी बात की थी कि हमें बेसिकली अपना डिफेंस खुद करने की बात करनी, वो जो जापान के कॉन्स्टिट्यूशन में एक आर्टिकल 9 है जो बेसिकली कहता है कि ये फौज नहीं होनी चाहिए और इस तरह की बातें हैं। और ये मेरा ख्याल है कि इसने एक बड़ी जापान के अंदर एक नई रूप होंगी कि भाई हमें अपना डिफेंस खुद करना चाहिए, हम सारा टाइम अमेरिकन्स को पैसा देते रहते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो बड़ी इम्पॉर्टेंट है। आप जैसे मैंने शुरू में कहा कि वो कह रहे थे कि 2% जो है वो डिफेंस पे हमें लगाना चाहिए और जिसे ये कह, और रिसेंटली ये बात भी हुई कि हर नेटो कंट्री जो है वो 2% डिफेंस पे लगाएगा और ये बेसिकली प्रेजिडेंट जो फॉर्मर प्रेजिडेंट डोनाल्ड ट्रंप हैं उन्होंने इस चीज़ को पुश किया। और नॉर्मली आपको पता है माजी में जो जापान का डिफेंस बजट है वो 1% ऑफ द GDP से कम रहा है। तो ये बेसिकली तो इसने बेसिकली जापान क्योंकि वो अपने आप को उस तरह असर्ट नहीं कर रहा था और वो आ नहीं रहा था, तो अभी जो क्योंकि जो जिसे आप कह लें कि US की जो इंडो पैसिफिक कमांड है उन्होंने भी ये कहा है कि जो चाइनीज जैसे अटेम्प्ट्स हैं खित्ते में वो डिस्टेबलाइज करना, रूल्स बेस्ड ऑर्डर को बढ़ रही हैं। तो और जैसे जापान अपना रोल भी देख रहा है और जिस तरह मैंने कहा स्ट्रेटेजिकली अलर्ट भी किया कि चाइना कितना ऊपर आ रहा है और हमें कल को क्या चैलेंजेस हो सकते हैं, तो ये चीज़ें मैं समझता हूँ कि ये सारी के सारा जो क्रेडिट है ये वो सारी बातें उन्हीं को जाता है। और इसके लिए जो जो इनकी लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी है उसका अपना एक प्रॉपर एक रिसर्च कमीशन था जो बेसिकली नेशनल सिक्योरिटी के हवाले से देखता था और सारा प्लान करता था और वो किस तरह अमेरिकन के साथ इंगेज करना या नेटो के साथ किस तरह इंगेज करना, और फिर ये बेसिकली इनकी एक बड़ी लेगेसी है अगर आप समझें इस हवाले से। और इसको जारी बात है जो जो जापनीज अवाम है वो शायद इसको अभी उसको लार्जर कॉन्टेक्स्ट में ना देख रहे होंगे कि इंटरनेशनली क्या चीज़ है, लेकिन ये इसको एक अगर आप देखें कि एक एक्सट्रीमिज्म के लेंस से अगर आप देखें कि ये क्यों ये हुआ और ये कैसे हुआ, ये तो बाद में अभी शायद पता चलेगा कि ये क्या इसके मुहर्रकात क्या थे और ये क्यों करके इस तरह उस जो नेवी का बंदा है उसको ये एक्शन करना पड़ा। लेकिन ये एक जारी बात है इसने एक शॉक वेव्स पूरी दुनिया में जो है वो गई हैं और लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो एक नुकसान है वो हो गया है। और अगर मैं आपको बात बताऊँ ये पूरी जो जिसे बोलते हैं जापानीज लोग हैं, द वे दे आर पीसफुल, द वे दे आर वेलकमिंग, द वे दे हेल्प अदर पीपल, तो ये आप देखिएगा कि ये जापान को बड़ी देर के लिए ये जो इवेंट है ये हॉन्ट करेगा और दैट इज नॉट समथिंग विच इज वेरी मच अप्रिशिएबल एंड दिस इज नॉट समथिंग गुड। और अगर ये इस तरह के कोई वाकयात हैं, अगर ये इंडो पैसिफिक में चले जाते हैं तो इसको देखने की जरूरत है कि जापान जैसी सोसाइटी जहाँ पे
हम पढ़ते थे कि अगर किसी ने सुइसाइड भी करनी होती है तो वो पहले एडवांस में बताते हैं और वो करते हैं, और मतलब एक उनका एक कल्चर है खास किस्म का। और मेरी खुद जापानीज, बल्कि इसी इसी साल में जापानीज फॉरेन ऑफिस पे की एक रिसेप्शन थी, एक तकरीब थी, जिसमें मैं बोला भी था 70 साल जो पाकिस्तान जापान के ताल्लुकात को हो गए उस हवाले से। सो दे आर वेरी वेलकमिंग, वेरी इंकरेजिंग, एंड ये आई थिंक दिस इज अ ह्यूज ट्रेजेडी फॉर द जापानीज पीपल, एंड आई एंड माई प्रेयर्स, माई थाट्स एंड एवरीबॉडीज प्रेयर्स एंड थाट्स आर विद द फैमिली ऑफ द फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर एंड विद द जापानीज पीपल। एंड द पर्पज वॉज टू टॉक विद यू कि लेगेसी क्या उन्होंने छोड़ी और किस तरह एक स्ट्रेटेजिकली अलर्ट उन्होंने जापान को दिया। थैंक यू वेरी मच।